मैंने सोचा पुराने किसी वर्क पर इश्क लिखूं, नया इश्क लिखूं, और कलम मुझसे पूछे बिना ही कागज़ के दिल पर रक्स करने लगा, हिज्र अश्क और बदनामियां लिखने लगा। मैंने बदला वरक, फिर से स्याही भरी, रंग तब्दील शब्दों के होने लगे, और फिर यूं हुआ वसल और चुंबन के हर वाक्य पर यह कलम ढीठ जिद्दी अकर कर खरा रहा। मैंने चाहा कि कविता मुकम्मल करूं, दूसरे इश्क का कुछ फसाना लिखूं, यह कलम कितना गुस्ताख है ना, लिख दिया इसने पूरा का पूरा इश्क शहर, यहाँ हिज्र की भोगते हैं सजा इश्क जादे सभी, वक्त की जेल में नज्म तेरी जमानत मिले तो लिख दूं चांद पूरा और आधी शब और मई से भरी चंद रुबाइयां। अभी इश्क परवान चढ़ने को है, सुनो मैंने तह करके रखा हुआ है अभी पुराना तुम्हारा रूमाल छोटा हुआ, वो बातें अधूरी जो थी रह गई, उसके आगे की कहानी में लिखूंगी मैं रोशनी के रंग बदलते हुए सारे किस्से, मैं एक बार फिर से मोहब्बत के हमराह नाजिल हुई हूँ, मेरे इश्क की मुकद्दस किताब सहीफे की सूरत पढ़ी जाएगी, जो कुछ भी मोहब्बत में तेरी लिखा है वो सब आयतें बन के महका करेंगी, घटा बन के ये मौसमे हिज्र में खूब बरसा करेंगी, इश्क और खुदा में न कुछ फ़र्क होगा, न मंदिर न मस्जिद न होगा कलीसा, न नफ़रत न दिल में हसद का सबब कुछ, सियासत न मजहब फ़कत दिल मोहब्बत से लबरेज होगा, वही आसिकों का मोहब्बत कदा भी बनेगा, और इश्क की सब नमाजें भरोसे की छत पर पढ़ी जाएंगी। मैं सुरीली अजा सुन रहे हूँ, मुझे जाने दो, मेरा यार आया है बड़ी कर दो मुझे, मैं मोहब्बत से हूँ, पिछली शब ख्वाब में बावजू पाक उसने किया है मुझे।